हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि Vivo Y200 Pro 5G फ़ोन में आप अगर रिंगटोन लगाना चाहते हो तो कैसे लगा पाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको ज़रूर समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप लोग यहाँ से अपनी पसंद की रिंगटोन लगा पाओगे। ठीक है, जो आपको अच्छी लगे वो आप लगा सकते हो। उसके बाद बैक आ जाना है। ठीक है, बैक आ जाना है। यहाँ पे जो रिंगटोन की वॉल्यूम होती है, जोर धीरा आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ठीक है, तो आप लोग इस तरीके से रिंगटोन लगा पाओगे। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।